भीलवाड़ा के आसीन क्षेत्र में सवाई भोज मंदिर में कोई भूखा प्यासा न सोए, इसके लिए रात्रि 9 बजे मंदिर परिसर से आवाज लगाई जाती है कि कोई भी व्यक्ति भूखा प्यासा हो तो छाछ राबड़ी का प्रसाद ग्रहण करे और भूखा न सोए। सवाई भोज महंत सुरेश दास जी ने कहा कि मंदिर में प्रतिदिन भगवान देवनारायण की आरती के बाद छाछ राबड़ी का प्रसाद वितरण किया जाता है, जो बिल्कुल निःशुल्क है। नवभारत समाचार आसीन राजस्थान से सांवरमल शर्मा।